फ्रेंड्स हाय आपण मानू मो मोर चैनल गुगु सोनी ब्लॉग को स्वागत करछि। एबे आपण मानू आज जेहेतु मो झीर जन्मदिन तेणु आज मो झी पसंद सब किछि खाइबा मु बनैछि। एमती तो सब बेले ता पसंद ही बना हुए ता पसंद ही आम पसंद किंतु आज जेहेतु ता बर्थडे मु आपण मानू देखेबे आज ता बर्थडे रे मु कोन कोन सब करछि। एबे मु एठी आज चिकेन से कहले मामा आज मो जन्मदिन आज चिकेन हम काले माछ हो तेणु आज मो जन्मदिन चिकेन करूँ तेणु ता पसंद रे मु चिकेन रखी चिकेन करने मु ता पसंद रे आज जेहेतु बन मैंने देखिए ये पियाज लाल हो आसलानी। एबे मु मसला पकईदेवी ये मु गरम मसला और विभिन्न प्रकार गरम मसला और पियाज को प्रथम भाजी देची। एबे मु मसला देदेवी पियाज पूरा लाल हो आसलानी। एबे मसला देदेबा ये मु मसला दे दीची। ये देखंतु मु एठी आलू मध्ये भाजी रखीची। एबे देखंतु मोर मसला रेडी हो जाइए। मसला रु देखंतु मसला रु तेल बाहरी आसलानी। आगुटे मु भल भाव घांटी देवी। एबे मु एठी टमाटो को टिके ब्लेंड करके रखीची। टमाटो को दे देबी। पसंद झी पसंद सब हेब तेणु मुझे टिके आज से कहते केते दिन है कहले मामा मुझे राग बुट खाइबी राग बुट खाइबी मुझे एमती करे अवहेला एमती जस्ट हाँ आज करी काली करी किंतु काली रात मुझे मन रखी बतुरई छुआ जेहेतु तार जन्मदिन एमती तो जन्मदिन माने छुआ गोटे माने आमर समस्त सब बेले जन्मदिन सेमती नहीं आज जन्मदिन तो पूरा स्पेशल सबू मु प्राय दिन भावे जे हाँ मो झीर सबुदिन जन्मदिन आज जन्मदिन नहीं आज ताकू मारिबिनी आज ताकू राग हेबिनी आज ताकू भल शिक्षा देबिनी से सब किछि नहीं आज भी जन्मदिन हेले भी ताकू भल शिक्षा देबी। तेणु मु एठी तापई देखंतु एठी बुट मुग सब भीतर जेहेतु तार आज बर्थडे आम संध्यारे बर्थडे करूँ तेणु तार बर्थडे सेलिब्रेशन पूर्व तार सब खाया मु रेडी कर देथि। मामा टिके हाय कर देलु। ये हूँ मो झीर आज बर्थडे आपण मैंने तार जन्मदिन में बहुत बहुत तक शुभेच्छा दिंतु तार चलापथ कुसुमित हो तार आगामी वर्ष गुड़िक आगामी दिन गुड़िक केमती सहजरे कटि जाऊ। एबे सब खाइबा प्रिपरेशन कर सारा पर मु आपण मानू देखेबी मु केमती केक कटिंग सेलिब्रेशन कर। देखो एबे मसला कषी हो गलानी भल भाव मसला कषी हो जाइए। एबे मु भाजिक रखी आलू को टिके पकईदेवी। आलू रे टिके मसला धरदब मसला लगी जीवो। देखंतु एबे हे जाइछि मसला आलू ठीक भाव सेट हो गलानी। एबे मु चिकेन को इथर पके देबी। चिकेन को मु मैरिनेट करके रखीची। चिकेन को कषि देबी।
तार फेवरेट देखिपे लेग पीस दीटा पड़ी ये गोटे 1 2 तार लेग पीस फेवरेट तेणु ता बाबा सब एमती भी सब आणती लेग पीस बनई की बाबा मु लेग पीस खाइबी एबे देखंतु चिकन कषाटी मोर रेडी हो जाइए मुझे टिके मसला देदेवी ये मसलाटी पकेले टिके चटपटा लगे तरकारीटा टिके बढ़िया चटपटा लगे तेणु मुझे मसलाटा देदेवी एबे तो मोर चिकन कषा पूरा रेडी हो गलानी एबे पूरा रेडी टिके घोड़नी घोड़े दी 5 मिनट 2 मिनट पाई एबे देखो पूरा चिकन कषाटी हो गलानी मु आधे टिके पुदीना पत्र देदेवी पुदीना देदेले कौन तार घोड़नी पुदीना देकी घोड़नी घोड़े देले तार फ्लेवरटा खाइला बेलू बढ़िया लगे एबे तो आपण मैंने सकाळु देखिले मोर केमती मु खाइबा प्रिपेयर करथुली तेणु मो संध्यारे जेहेतु बर्थडे सेलिब्रेशन हम तेणु भिडियोटा बहुत लंबा हो तेणु मुझे 2टी पार्ट रे छाड़ी आपण मैंने देखिए पार्ट 1 पार्ट 2 करके छाड़ी आपण मैंने देखिपारे जे बर्थडे केमती सेलिब्रेशन होची संध्यारे मु पार्ट 2 करके छाड़ी एतिकी रखुची पार्ट 2 देखले आपण मैंने जानि परिबे जे मो झीर केमती बर्थडे पालन करची आपण मैंने ताको आशीर्वाद करिवे एवं शुभेच्छा मध्य देबे एवं मु आशा करची आपण मानक वीडियोटी भल लागिथे टाटा बाय।